औरत को 3 दिन और 3 रातों तक होश नहीं आया था, लेकिन उसके हाथ अभी भी नहीं रुक रहे थे। वो लगातार मछली का गोश्त निकालकर समुद्र में फेंक रही थी ताकि ज्यादा से ज्यादा पंछी इकट्ठा हो जाए और इस तरह से गुजरती हुई कश्ती की नजर उस पर पड़ जाए। उसकी ये कोशिश जाया नहीं जाती। कुछ टाइम बाद वहाँ से एक कश्ती गुजर रही होती है। कश्ती में मौजूद एक लड़की ने जब देखा कि पंछी गोल गोल घूम रहे हैं तो उसे कुछ अजीब सा लगा। उन्होंने अपनी कश्ती मोड़कर वहाँ जाने का फैसला किया, लेकिन वहाँ पर उन्हें सिर्फ एक बैग मिलता है। उन्होंने जल्दी से उस बैग को ऊपर खींचा और खोला। जैसे ही वो खोलते हैं उसमें एक बच्चा सो रहा होता है। ये देखकर दोनों ही हैरान हो जाते हैं। फिर लड़की ने देखा कि बक्से के साथ एक रस्सी भी बंधी हुई है। फिर उसने रस्सी को खींचना शुरू कर दिया।